हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल टच माज में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि वीडियो को MP3 में कैसे कन्वर्ट करें। तो चलो दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। तो चलो दोस्तों, हम ऐप के अंदर चले जाते हैं। दोस्तों, इस ऐप का नाम है वीडियो टू MP3 कन्वर्टर। दोस्तों, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, आप इसे वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलो दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, ये एक ऐड आई हुई है, इसको दोस्तों हम कट कर लेंगे। और दोस्तों, यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, वीडियो टू ऑडियो, वीडियो कटर, ऑडियो मैनेजर। तो दोस्तों, हमें यहाँ पे पहला ऑप्शन है वीडियो टू ऑडियो, इसको क्लिक करके अंदर चले जाना है। अंदर जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हमें एक वीडियो सिलेक्ट कर लेना है जिसको हम वीडियो को MP3 में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो चलो दोस्तों, मेरे पास एक व्हाट्सअप स्टेटस से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है AAC फर्स्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है दोस्तों हमें, और यहाँ पे MP3 कर लेना है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों, अगर हमें इसे कट करना है तो कट के बटन के ऊपर क्लिक करके हम इसे कट भी कर सकते हैं। जहां से हमें कट करना है कट कर लीजिएगा दोस्तों आपके हिसाब से। और फिर यहाँ पे एक ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है दोस्तों हमें। और दोस्तों, हमारा वीडियो तैयार हो जाए तो दोस्तों हमें कन्वर्टर के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे हम कन्वर्टर के ऊपर क्लिक करेंगे, हमें एक ऐड आएगी दोस्तों, इसे हम क्लोज कर लेते हैं। और दोस्तों, यहाँ पे एक नया प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ये जैसे ही 100% हो जाएगा दोस्तों, हमारा वीडियो MP3 में कन्वर्ट होकर तैयार हो जाएगा दोस्तों। ये देखो दोस्तों, हो गया। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और आपका कोई भी सुझाव हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना दोस्तों। और दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों, आपको यूट्यूब के अंदर से हम वीडियो कैसे डाउनलोड करते हैं इसके बारे में नहीं मालूम है, तो दोस्तों मुझे बताना, मैं आपको इसके बारे में एक दूसरी वीडियो बना के दिखा दूंगा। थैंक यू दोस्तों, मेरी वीडियो देखने के लिए।